Hello friends, welcome back to my channel तो दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊ हुआ कि अगर आप अपने computer के CD drive, DVD drive disable करना चाहते हैं या already disable है, enable करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं आगे जाने इस पहले मैं आपसे request करना चाहता हूँ अगर आप हमारे channel पर नए है तो हमारे channel को subscribe कर लेजिए और bell icon पर click कर दीजिए ताकि आगे आने वीडियो को notification आपको मिलता रहे चलिए मैं आज आपको दिखाता हूँ कि आप कैसे अपने computer laptop पर अपनी CD, DVD drive को disable कर सकते हैं तो अगर आप Windows 10 यूज़ कर रहे हैं तो my computer का icon दिखेगा तो आपको right click करना होगा और manage पर click करना होगा अगर आपको यहाँ पर desktop desktop पर this PC या my computer का icon नहीं दिख रहा है तो आपको file explorer open करना होगा open करने के बाद यहाँ पर आप this PC या my computer का icon यहाँ पर आपको दिख जायागा यहां पर right click करना होगा और manage पर click कर देना होगा जैसी manage पर click करेंगे आप तो यहां पर device manager को option दिखेगा device manager एक तरीका और है device manager open करने का मैं आपको दिखा देता हूँ directly आप device manager open कर सकते हैं आपको run open करना होगा और यहां पर devmgmt type करना होगा devmgmt.msc करते हैं यहां पर देखिया तो डीवी एंजी एंटी टाइप आपको करना होगा और ओके करना होगा डिरेक्ट लियाप डिवाइस मेनेजर की विंडो ओपन कर पाएंगे यहां पर आप दे सकते हैं सीडी डीवीडी ड्राइब से इसको जैसी आप एकस्पेंड करेंगे तो आपकी अपने कम्पुटर की सीडी ड्राइब करने हम यहां पर देख जाएगद आपको रायट क्लिक करना होगा यह इनेबल का ओप्षण दे रहा है मैं आपको नोख करका देता हूल अगर आपको यह कंपूट्र पर लैपटपॉ mote नेवल है तो इस तरीके से दीख़ेग जैसे आप इसको disable करेंगे राइट क्लिक करके disable पर क्लिक करेंगे और यस करेंगे तो यहाँ पर एक down arrow mark लग जाएगा यहाँ पर दे सकते हैं आप यह down arrow mark का symbol लग गया है that means कि यह आपके computer पर आप cd dvd drive आपकी disable हो गई है तो दोस्तों इस तरीके से अपने computer पर cd dvd drives को disable कर सकते हैं so i hope okay this video will be helpful for you please like share and subscribe my channel thanks for watching it forever